दिस इज़ फॉरएवर 52 हाइलाइटर गाइस 003 शेड। ये हाइलाइटर बहुत अच्छा है। देन आपके ब्राइडल मेकअप में, पार्टी मेकअप, ग्लैम मेकअप, न्यूड मेकअप, हर मेकअप में काम आता है। और इसकी प्राइस 1599 है और आपको नायका के सेल में कुछ डिस्काउंट मिल सकता है गाइस। इसकी पिगमेंटेशन भी बहुत अच्छी है, जैसे कि आप देख सकते हो। इसमें हमें 4 तरह के शेड्स मिल जाते हैं और चारों ही शेड्स बहुत अच्छे हैं। सारी